हो गई ना खांसी? बोला था बाहर मत जाओ। मेरे बिट्टू को कोई काढ़ा पिला दो। कोसे पानी से कुल्ला करो बेटा, कोसे पानी से। अवस्थी जी, स्टीम लो, स्टीम। मिक्स कीजिए और अब अदरक लीजिए। तुलसी गोल मिर्च वाली चाय बनाओ। आजकल खांसी सुनते ही सब पीछे पड़ जाते हैं, पर ये खांसी के पीछे पड़ जाता है। झंडू आयुर्वेदिक कफ सिरप, 10 में से 9 लोगों ने माना है कि ये तुरंत असर दिखाए। तुम्हें खांसी है क्या? झंडू आयुर्वेदिक कफ सिरप, पहले डोज से असर दिखाए।